सीधा रखिए, शरीर ढीला हो, लूज एकदम करके गर्दन को बैठ जाए, छोड़ दीजिए मेरे हाथ पे। गुड। कोई दिक्कत बुझाया? नहीं। तो फिर निश्चिंत रहिए, लूज रखिए, ढीला छोड़ दीजिए, ढीला छोड़ दीजिए, ढीला छोड़ दीजिए। गुड। लूज रखिए, लूज रखिए, लूज रखिए। गुड। इधर लाइए मेरे हाथ में, इधर लाइए। हाँ, लूज रखिए, ढीला छोड़ दीजिए, रिलैक्स रखिए, लूज रखिए, लूज लूज। गुड, वेरी गुड। ठीक है। हाँ। तो आप गहरी सांस लीजिए, छोड़िए। गुड। फिर से छोड़िए। गुड। फिर से छोड़िए। थोड़ा आगे आइए, लूज रखिए, थोड़ा ढीला छोड़ दीजिए, लूज रखिएगा। गुड। ढीला छोड़ दीजिए, लूज रखिए। गुड। छोड़िए, लूज रखिए, लूज रखिए, ढीला छोड़ दीजिए, लूज रखिए। पकड़ दो हिप के पास, लूज लूज। एक बार और हिप कर, इधर से पकड़, पैर सीधा कर दीजिए, लूज रख दीजिए, लूज रखिए। लूज। ये जो वीडियो आपका परमिशन से है, हाँ। इसको हम लोग यूट्यूब पे इस्तेमाल करेंगे। हाँ। ठीक है।